अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। मेरा नाम मोहम्मद अशफाक है और आप देख रहे हैं मेरा चैनल टेक्नीशियन सऊदिया अली। तो आज हम ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है उसके बारे में जो ड्रेनिंग प्रॉब्लम आ जाता है उसके बारे में बात करेंगे। तो उसके जो तीन वजह हो सकती हैं, तीन जो फॉल्ट हो सकते हैं कि क्यों ये वाटर ड्रेन नहीं हो रहा है। एक तो जो फ़िल्टर उसका होता है, ड्रेनिंग फ़िल्टर, उसको आप क्लीन करें, उसको खोलें। इस तरह देखें जैसे एंटी क्लॉकवाइज़ हमने उसको खोलना है और खोल के इसमें देखें कि अक्सर कचरा वगैरह चला जाता है। जैसे कि जो हमारी पॉकेट में सिक्के वगैरह होते हैं, अक्सर सिक्के चले जाते हैं जिसकी वजह से पानी ड्रेन नहीं होता। अक्सर जो बेबी जराब होती हैं वो चली जाती हैं, वो छोटी होती हैं, तो उसकी वजह से भी जो पाइप है हमारा स्टक हो जाता है। तो दूसरा कि उसमें जो वाटर पंप होता है, वाशर ड्रेनिंग पंप, उसमें भी जो कचरा वगैरह चला जाता है उसको आप खोलें। उसमें जो उसका इम्पेलर होता है, मसलन फ़ैन ब्लेड भी कहते हैं, इम्पेलर होता है। ये जो बाइट आपको नज़र आ रहा है ये भी अक्सर टूट जाता है, या इसमें देखें इस तरह कचरा वगैरह मट्टी वगैरह चले जाए तो ये इम्पेलर जो है ये भी हमारा ख़राब हो सकता है। इसको चेंज कर लें और इसकी जो मोटर है उसकी कंटिन्यूटी चेक कर लें आया कि वो ठीक है या नहीं। थर्ड, इसमें लिड स्विच होता है जिसकी वजह से भी वाटर जो है ड्रेन नहीं होता। अगर वो ख़राब है तो उसको भी आप कंटिन्यूटी मीटर से चेक कर लें कि ख़राब है कि नहीं, वो भी आप चेंज करें तो ये फॉल्ट दूर हो जाएगा।